खांसी की दो ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाले हैं, चाहे जैसी भी खांसी है, कितना भी पुराना हो। दो ऐसी मेडिसिन बता रहे हैं जिसके सेवन से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। चाहे काली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे बलगम निकलता हो, इसका सेवन करिए, 100% आपको रिस्पांस मिलेगा। पहली दवा है सैंपा। सैंपा सिरप आता है, इसको 10 ml सुबह, 10 ml शाम को हल्का गर्म पानी में डाल के पीजिएगा। और दूसरी दवा है जस्टिसिया क्यू। जस्टिसिया क्यू मदर टीचर दवा आती है, इसको आप सुबह दोपहर शाम 3 टाइम 15-15 बूंद 1/4 कप पानी में डाल के पीजिएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक और फॉलो ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।